जेड बैक है, आप जेड बैक की बात कर रहे हैं तो वो बैक जाएगा, एक्स पहले ऊपर जेड ऊपर उठाना है। मशीन सेंटर में जो जेड है ना वो आपका स्पिंडल है, स्पिंडल ने ट्रैवल करना है, जो स्पिंडल नीचे है ना चल रहा है ये देखना। अच्छा आप दूसरी मशीन की बात कर रहे ये मशीन की बात है, ये मशीन हाँ ये चलो मैं चलाना 1 मिनट, मैं सिर्फ ना वीडियो